आइए बच्चा देखिए रेशियो एंड प्रोपोर्शन का शानदार क्वेश्चन जो आरआरबी ग्रुप डी में आया हुआ है। इसको बच्चे लेंथी बना लेते हैं, ज्यादा लंबा करते हैं, इसका एबीसी तीनों निकाल लेते हैं, जो तीनों निकालने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। आइए मैं आपको बताता हूँ इसका शानदार शॉर्टकट तरीका। ए अनुपात बी बराबर दिया 3:2 7:3। इसको इधर गुणा करो, इसको इधर गुणा करो, ये कितना हो गया 9:14। आप ए अनुपात बी चेक कर लो, 9:14 किसमें, पहला वाला तो नहीं है, दूसरा भी नहीं है, तीसरा है, चौथा भी नहीं है। अगर मान लो ऑप्शन ये ए बी मैच कर जाता तो आप ये भी चेक कर सकते हैं 7:5, इसका मतलब 7:5 होना चाहिए। यही ऑप्शन है 7:5। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।